येलोस्टोन इकोसिस्टम में 700 से ज्यादा ग्रिजली बेयर्स रहते हैं। इनकी दोपहर अक्सर ही कीड़ों, बेरीज की खोज में और जड़ों को खोदते हुए बीतती है। हालांकि बर्फ पिघले ज्यादा समय नहीं हुआ और इसे सर्दियों की अगली नींद के लिए फिर से अपना वजन बढ़ाना होगा, पर गर्मियां इसे फूलों के बीच बैठने और रिलैक्स करने का समय जरूर देती हैं।